करेंगे नोटबंदी की सालगिरह पर सरकार और विपक्ष के बीच आपसी टकराव की। बात होगी दिल्ली सीएम केजरीवाल के रेप को लेकर दिए गए बयानों की और इसके साथ चर्चा होगी गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनाव को लेकर मचे सियासी घमासान की। और भी बहुत कुछ है खास, लेकिन सबसे पहले एक नजर इस वक्त की हेडलाइंस पर। नोटबंदी की सालगिरह पर एंटी ब्लैक मनी डे मना रही मोदी सरकार। दिग्गज नेताओं समेत कई केंद्रीय मंत्री देश के अलग अलग शहरों में करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस। नोटबंदी के एक साल पूरा होने पर कांग्रेस समेत विपक्षी दलों ने मनाया काला दिवस। पूरे देश भर में जगह जगह रैली, मार्च और जुलूस निकालकर जताया विरोध। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने की रेप दोषियों को सजाए मौत की वकालत। ट्वीट कर कहा जितनी भी नई अदालतें चाहिए, सरकार पैसा देने को तैयार। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला ने केंद्र सरकार पर साधा निशाना। कहा कश्मीर की स्थिति को लगातार गलत आंक रही मोदी सरकार। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने सोनिया मनमोहन पर कसा तंज। कहा गुजरात विरोधी मानसिकता के नेता हैं पूर्व पीएम मनमोहन और सोनिया गांधी। अब खबरें विस्तार से। नोटबंदी की सालगिरह पर मोदी सरकार एंटी ब्लैक मनी डे मना रही है। मोदी सरकार के सभी दिग्गज और केंद्रीय मंत्री 8 नवंबर को देश के कई अलग अलग शहरों में जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए नोटबंदी के फायदे और 2014 के बाद से देश में बीजेपी सरकार ने भ्रष्टाचार और काले धन को लेकर जो ठोस कदम उठाए हैं उनकी जानकारी देंगे। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह, वित्त मंत्री अरुण जेटली और रेल मंत्री पीयूष गोयल समेत कई केंद्रीय मंत्री देश के अलग अलग हिस्सों में मौजूद रहेंगे। रेल मंत्री पीयूष गोयल अहमदाबाद में मीडिया को संबोधित करेंगे तो वहीं रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण चेन्नई में पत्रकारों से वार्ता करेंगी। इसी तर्ज पर परिवहन मंत्री नितिन गडकरी मुंबई में, मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर बेंगलुरु में, स्मृति ईरानी लखनऊ में, मुख्तार अब्बास नकवी चंडीगढ़ में, जयंत सिन्हा कोलकाता में, अनंत कुमार हैदराबाद में और सुरेश प्रभु जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। नोटबंदी के एक साल पूरे होने पर सरकार को घेरने के मकसद से विपक्ष ने 8 नवंबर को काला दिवस के रूप में मनाया। इस मौके पर विपक्ष ने जिला और राज्य मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन और रैली निकाली। नोटबंदी और जीएसटी से लोगों को हो रही दिक्कतों को भुनाने के लिए कांग्रेस मोदी सरकार के खिलाफ सड़क पर उतरी तो अन्य विपक्षी दल लगातार नोटबंदी को लेकर सरकार की आलोचना कर रहे हैं। विपक्ष का कहना है कि नोटबंदी के कारण अर्थव्यवस्था और नौकरियों को नुकसान पहुंचा है। विपक्षी पार्टियों में शामिल कांग्रेस, बीएसपी, टीएमसी और लेफ्ट ने 8 नवंबर को काला दिवस के रूप में मनाते हुए देश भर में जोरदार विरोध प्रदर्शन किया। वहीं टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी ने अपनी ट्विटर प्रोफाइल को ब्लैक कर विरोध किया, जबकि दिल्ली प्रदेश कांग्रेस ने मानव श्रृंखला बनाकर विरोध जताया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने रेप करने वालों को मौत की सजा की वकालत की और कहा कि दिल्ली सरकार इसके लिए नई अदालतों के वित्त पोषण के लिए तैयार है। केजरीवाल ने दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल के एक ट्वीट पर यह जवाब दिया। मालीवाल ने बाहरी दिल्ली के कंझावाला इलाके में 7 साल की एक बच्ची से बलात्कार के बारे में ट्वीट किया था। केजरीवाल ने ट्वीट किया, रेप करने वालों को 6 महीने के भीतर मौत की सजा दी जानी चाहिए, तभी रेप के मामलों में कमी आएगी। इसके लिए दिल्ली सरकार नई अदालतें गठित करने के लिए पैसा मुहैया कराने के लिए तैयार है। इससे पहले मालीवाल ने यह सुनिश्चित करने के लिए कहा था कि नाबालिग बच्चियों से रेप करने वालों को 6 महीने के भीतर मौत की सजा मिले। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला ने दावा किया कि केंद्र कश्मीर की स्थिति को लगातार गलत आंक रही है। उन्होंने कहा कि कश्मीर के समाधान के लिए आधे मन से उठाए जाने वाले कदमों को रोका जाना चाहिए। कुपवाड़ा जिले के माछिल में एक जनसभा में अब्दुल्ला ने कहा, केंद्र सरकार के गलत आकलन के कारण कश्मीर को लगातार उथल-पुथल की स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। केंद्र को लगता है कि कश्मीर के लोगों को केंद्र सरकार और उसके राजनीतिक पहलों पर रत्ती भर भी भरोसा नहीं है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार कश्मीर के मसले पर राज्य में हर एक पक्ष के लोगों से बात करने के लिए तैयार हो गई है। हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार प्रसार का शोर थम गया है। सभी पार्टियों के प्रत्याशी अब डोर टू डोर जनसंपर्क कर रहे हैं और 9 नवंबर को सुबह 8 बजे से होने वाली वोटिंग के लिए अपने पक्ष में मतदाताओं से मतदान की अपील कर रहे हैं। आपको बता दें कि चुनाव में 50 लाख से ज्यादा मतदाता वोट डालेंगे। इसमें 46% युवा हैं। इसके अलावा 50% महिला मतदाता हैं।
मुख्य निर्वाचन अधिकारी पुष्पेंद्र राजपूत ने बताया, प्रदेश में स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव के लिए 7,525 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इसमें 983 संवेदनशील तथा 399 मतदान केंद्र अति संवेदनशील हैं। वहीं कांगड़ा में सर्वाधिक 297 संवेदनशील मतदान केंद्र तथा किन्नौर में न्यूनतम 2 संवेदनशील मतदान केंद्र हैं। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह एवं कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी पर निशाना साधते हुए कोयला घोटाले का मुद्दा उठाया है। रूपाणी ने दोनों नेताओं को गुजरात विरोधी मानसिकता वाला करार दिया। आपको बता दें कि मनमोहन ने नोटबंदी के मुद्दे पर यहां केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला है। कई ट्वीट कर रूपाणी ने यह भी कहा कि यूपीए सरकार के 10 साल के शासन के दौरान नीतिगत लचरता, विकास में ठहराव और धड़ल्ले से हुए भ्रष्टाचार और 10 साल तक नर्मदा बांध के काम में अड़ंगा लगाने के लिए मनमोहन माफी मांगे। 8 नवंबर को नोटबंदी की सालगिरह मनाई जा रही है। कांग्रेस सहित दूसरी विपक्षी पार्टियां जहां इसे ब्लैक डे के तौर पर मना रही हैं, वहीं बीजेपी इसे एंटी ब्लैक डे के तौर पर मना रही है। इसी बीच कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट करके नोटबंदी पर कटाक्ष किया। एक फोटो के साथ उन्होंने लिखा है कि एक आंसू भी हुकूमत के लिए खतरा है, तुमने देखा नहीं आंखों का समंदर होना। वहीं एक दूसरे ट्वीट में राहुल ने लिखा है कि नोटबंदी एक त्रासदी है। हम उन लाखों लोगों के साथ खड़े हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री के बिना सोचे समझे उठाए गए इस कदम से पूरी तरह तबाह हो गए हैं। बीजेपी ने नोटबंदी की सफलता और पोल खोल कैंपेन के नाम से कुछ वीडियो जारी किए हैं। इनमें से कुछ को पीएम ने भी ट्वीट किया है। वीडियो 8 नवंबर को ब्लैक मनी डे की थीम पर बना हुआ है। वीडियो के जरिए बीजेपी बताना चाहती है कि नोटबंदी की मार किस पर पड़ी है और इससे लोगों को किस तरह का फायदा हुआ है। पीएम ने ट्वीट करके कहा कि मैं भारत के लोगों के आगे नतमस्तक हूँ, जिन्होंने भ्रष्टाचार और ब्लैक मनी मिटाने के लिए सरकार द्वारा किए गए प्रयास को दृढ़तापूर्वक सपोर्ट किया है। पीएम ने कहा कि 125 करोड़ भारतीयों ने ब्लैक मनी के खिलाफ लड़ाई लड़ी और जीते थी। कोलकाता जाने वाले को एयर के एक विमान में बम होने की खबर के बाद आपात स्थिति में उसे कोलकाता में ही उतारना पड़ा। बम होने की खबर बाद में अफवाह साबित हुई। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि 127 यात्रियों और चालक दल के 6 सदस्यों को लेकर जा रहा उड़ान संख्या G8 127 के पायलट ने अधिकारियों को बम होने की सूचना दी। इसके बाद रात लगभग 9:30 बजे विमान को कोलकाता हवाई अड्डे पर आपात स्थिति में उतारना पड़ा। अधिकारी ने बताया कि बम होने की सूचना विमान के पिछले दरवाजे के निकट एक कागज के टुकड़े पर अंकित थी। विमान को हवाई अड्डे पर अलग ले जाया गया। इसके बाद नियमित सुरक्षा प्रक्रिया अपनाई गई। अधिकारी ने बताया कि बाद में बम होने की खबर अफवाह साबित हुई। नोटबंदी की पहली सालगिरह पर शेयर बाजार की शुरुआत हल्की बढ़त के साथ हुई। निफ्टी जहां 22 अंकों की बढ़त के साथ 10,380 के स्तर पर खुला, रुपया 10 पैसे गिरकर $65.13 के स्तर पर खुला। वहीं शुरुआती कारोबार में मेटल शेयरों में तेजी देखने को मिल रही है। टाटा स्टील और बीपीसीएल व इंफ्राटेल के शेयर टॉप गेनर्स में शामिल हुए हैं। सेंसेक्स सूचकांक पर एक्सिस बैंक के शेयर अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए फर्स्ट टाइम न्यूज।